जीजी बाहर निकलो ललका जीजी। अरे बड़की जीजी देखी ना जीजी ये हिया का करत हो पनिया नहीं आओ यही निकलियो घर में निकलियो बड़े सोन का करत है ये लड़का हम सब अंदर आवे खती ना आए तुम्हें बुलावे खती आओ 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 ये बड़े सोन भीजा जाए नहावा धोवा जाए बढ़िया कूदा उड़ा जाए मौज मस्ती करा जाए बढ़िया मजा आ जाए आओ आओ ये बड़की जीजी भाई बुढ़ऊ हमार है ही ना है अब्बा में जब आई है तो उन्हें खाना वाना दिए खाए अगर हमें ना ही देखे कोई से पूछिए कि कहाँ गई तो कोई कही दी कि बरिसों गई ना है तो काउ सोची है कि लागत है एकदम मौज मस्ती बाउर ही हमें तनको चिंता ना है तो भाई बुढ़ऊ ना है वही हम ना है बड़की जीजी तू लोग जाओ। ये ललका जीजी तहारे बुढ़ऊ बहुत समझदार है कुछ बोली है ना उन्होंने सोची है कि बारिश होत है पता ही हमरे मना डोलेगा वही नहाई धोवे खाती तो वही न लोग बच्चा है बच्चा। ये लड़का आओ हाली आओ अब कहूँ जो बरिसवा बंद हो गई तो सब मजा अपन लोग किरकिरा हो जाए तो बरिसवा बंद हो पहले आई जाओ स्वयं नहावा धोवा जाए बढ़िया कूदा नाचा गावा जाए मौज मस्ती करा जाए आओ आओ ये लड़का आओ आओ। अच्छा आई थे बड़की जीजी आई थे कितना ठंडा ठंडा पानी है बड़की जीजी बहुत मजा आवत बहुत मजा आवत अरे वाह यही नाते तो बला नहीं देखना ही तो का लड़की दोनों मिलन के यहाँ अरे वाह कितना ठंडा ठंडा पानी मुँह बरसिया के बूंदिया जब गिरे थे तो मजा आई जाता मजा यही नाते कही थे कि बारिश के मजे कुछ अलग है नहाई में यहाँ मजा आता मजा वाह बहुत और तेज बरसो भगवान और तेज बरसो। अरे ये जीजी इतना तेज बारिश हुआ था ना नहाने इतना मजा था ना हवा में एकदम नाचे मन करते नाचे का अरे नाच देखी नहीं नाच हमरो मन कहते बहुत नाचे के हैं नाच नाचे पनियम नाच छमछमाई बरसे। अरे बड़की जीजी छुच्छे से नाचा जाए अरे बारिश में है चलो गाना बजावा जाए बढ़िया तब नाचा जाए ऐसा सुने नाचे नहीं मजा आई। अरे लड़का काहे नहीं आओ आओ नाचे जा गावा जा तब भाई तो मजा आई बढ़िया बारिश में नहाई के चाल बिल्कुल गावा जाए गाओ गाओ। थम के बरस जरा थम के बरस मुझे महबूब के पास जाना है थम के बरस जरा थम के बरस जरा थम के बरस मुझे महबूब के पास जाना है देर से पहुँचूंगी तो मुझ पे बरसेगा वो थम के बरस जरा थम के बरस मुझे महबूब के पास जाना है। बरसात के दिन आए मुलाकात के दिन आए हम सोच में थे जिनकी उस रात के पल आए बरसात के दिन आए बरसात के दिन आए मुलाकात के दिन आए हम सोच में थे जिनके उस रात के पल आए बरसात के दिन आए मुलाकात के दिन आए नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे नारे ना नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे नारे ना बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा बरसो मीठा है कैसा है बारिश का कोसा है मीठा है कैसा है बारिश का कोसा है नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे नारे ना नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे नारे ना सो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा बरसो सो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा बरसो नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे नन्ना ना आई रे मोरी मैया बुढ़ऊ हमारे आई गई दादा ये ना लका भतारे काटो तो हमारे नहीं पड़ा तब से बाहर आता तनी बसते आई के नाच कि जी नाचत ना आई है बुढ़ऊ हमारा आई गई बुढ़ऊ आई रे मोरी मैया ये पंडित बुढ़ऊ तार काउ सोचत हुई दादा रे दादा। अरे बच्चा लोग काहे रुक गए नाचो कूदो गाओ और बाहरवा भुट्टा वाला है बजाओ भुट्टा उट्टा खाई लो बरसात मौसम बर ये बापा हम लोग नाचत कूदन नान बसे बरिसों खड़ी अरे कोनो बात नहीं बच्चा लोग कोनो बात नहीं जाओ बाहरवा भुट्टा वाला खड़ा बजाओ भुट्टा उट्टा खाओ जाओ। ठीक है बाबूजी। ये बच्चा लोग बाहरवा भुट्टा वाले से हमारा नाम बताए दियो तो जितना भुट्टा खाए को खाए लियो। ठीक है ससुर जी ठीक है टेंशन न लो हम लोग जाए तो 10-12 भुट्टा खावे और आपका नाम बताई देवे। अरे बहिनी लोग आज तो हम फ्री में मिला है 20-25 भुट्टा तो खावे ही करवे बहुत जोर से भूख लगा बारिश में भुट्टा खाए तो कुछ अलग ही मजा है।
अरे हाँ बड़की दीदी, जब मिले हराम में तो मुँह खोस दे डराम में। बिल्कुल आज तो हमहू खाना न बनाई धयान है, अब हमहू वैसे चली जाए ना बड़ी सोन नहाई खत्ती तो भूखा खाए पिए न रह चले ना। अब बेटा हमारे बड़ा जोर भूख ना रहे, आज हमहू 10-15 थी तो खाई लेते। ये भैया भुट्टा वाले तनी 20-25 की भुट्टा भूज दियो। और भैया वहाँ ने बुआ नमक छिड़क दियो ताकि बढ़िया चटपटा हो जाए, चटपटा। ये भैया मसाला छिड़क न भुलाए, मसाला डाल दे हो ना तो एकदम खाए में और मजा आई जाए। ठीक बा बहन जी लोग, ठीक बा। मजा आई के बारिश में भुट्टा खाई के। भैया बाबू बहनी लोग कब बारिश में भुट्टा खाई देखो, भुट्टा और उसका खाए ना कुछ अलग ही मजा है, अलग ही मजा। सही बड़की जिज्जी एकदम सही बात कहा थी, बारिश में भुट्टा खाए तो सही में बहुत अलग ही मजा है, अलग ही मजा। तो भैया बाबू लोग वीडियो आज के बस यही तलुक। अगर हमारे वीडियो पसंद आए हुए तो का शेयर कर दो, लाइक कर दो। अगर हमारे चैनल पर नए आए तो का चैनल सब्सक्राइब कर दो और ये वीडियो का बार बार देखे लिए हमेशा लगातार हमारे चैनल का सब्सक्राइब करे रहो। एक के बाद अगली वीडियो कल मिली, कल सुबह। अरे भैया बाबू बहनी लोग फ्री में मिला रहा ना तो 20-25 तो खाई लेना। अब पेटवा तो एकदम फूल के अब्बे लगा बम होगा, बम ब्लास्ट हो जाए, बम ब्लास्ट। फ्री में मिला है तो लाओ घर हूँ खाते बांध ले चली। हाँ नहीं तो रोजे कहाँ फ्री मिलता है। या भैया बाबू अरे कानों के 20-25 तो भुट्टा भूज के ना दे दियो, हम अपने घर ले जाए लड़के का खाए खत्ते लड़के का। ठीक बा बहन जी लोग।